पागल सी हो तुम। अच्छा, हाँ भाई तू जिसे पागल बोल रहा है ना, वो तेरे जैसों को रोज पागल बनाती है। तभी तो जंगल में ऐसे चादर बिछा के बैठी हूँ। ओह गॉड, एक बार दिला दे। तुम्हारे घर वालों ने भगा दिया क्या तुम्हें? नहीं, भगाया नहीं। उसके घर वालों को तो पता नहीं, लेकिन तेरी ये हरकतें देख के ना तेरे घर वाले जरूर तुझे निकालने वाले हैं। क्या बढ़िया था गुरु। मैं सोच रही थी कि चादर लेकर के जाओ, जंगल में बैठी कोई हैंडसम सा लड़का मिले और फिर रात में फिर अरे ओ बावली लड़की, अगर गलती से जंगल में असली सांप आ गया ना तो तेरे लेने के देने नहीं, देने के लेने पड़ जाएंगे। मेरी जगह कोई और रह जाता तो तुम उसके साथ पलंग तोड़ कर देती। पलंग नहीं, चादर तोड़। हाँ कर दे। फाड़। फिर वो असली सांप ना चद्दर फाड़ के नहीं, कुछ और फाड़ करके तेरे बिल में घुस जाएगा। बड़ा हरामी हो बेटा। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो या लाइक मारो, और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो। वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।